ओप्पो A3 प्रो न्यू मॉडल है 5G। साउंड की प्रॉब्लम है इसमें। जब सप्लाई चेक करी तो यहाँ पे भी सप्लाई आ रही है, यहाँ पर भी आ रही है, लेकिन इसमें रिंगर काम नहीं कर रहा। इसके लिए हमने जो ये आईसी है, साउंड की आईसी है, इसको रिप्लेस करी है। इसके बाद साउंड इसका प्रॉपर आ रहा है। अगर आपको भी कोई समस्या आई A3 प्रो में साउंड की तो इस आईसी को रिप्लेस करो। 110% साउंड की समस्या ठीक हो जाएगी।